एक भूखी बिल्ली बाजार में इधर उधर भाग रही थी, लेकिन कोई भी उसे खाना नहीं दे रहा था। वह कभी किसी दुकान के बाहर खड़ी होती, कभी किसी के घर के सामने, मगर हर जगह से उसे भगा दिया जाता। एक दिन वह एक बीमार फकीर के पास जाकर बैठ गई। फकीर ने अपनी रोटी का एक टुकड़ा तोड़कर बिल्ली को दे दिया। बिल्ली ने रोटी खाई और फिर फकीर के पास ही सो गई। अगले दिन फकीर और भी ज्यादा बीमार हो गया, लेकिन बिल्ली उसके पास से हटी नहीं। जब लोगों ने देखा कि बिल्ली उसके साथ वफादारी से बैठी है, तो उनका दिल पिघल गया। अब फकीर को भी लोग मदद देने लगे। दोस्तों, अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।